हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे सॉल्वेंट कोल्ड ड्रॉप के बारे में, जो कि बच्चों के लिए बहुत ही उपयोगी है। एंटी एलर्जिक, एंटी हिस्टामिन काम करता है। ये सॉल्वेंट कोल्ड ड्रॉप जो कि 15 ml का है। इसकी हम प्राइस की बात करेंगे, जो कि इसकी जो प्राइस रहेगा, प्राइस है इसका 78 रुपीज़। जो कि अब इसकी हम डोज की बात करेंगे, जो कि 0 से 3 मंथ तक बच्चे को हम एक पिचकारी दे सकते हैं, और 3 मंथ से 6 मंथ तक बच्चे को हम इसको 1.5 ml तक दे सकते हैं। डोज इसकी दिन में 3 बार भी दे सकते हैं, बाकी सीवियरिटी के हिसाब से दे सकते हैं बच्चे को, सुबह शाम। जो कि बच्चे को सर्दी में या बुखार हो और नाक बंद हो और सीने में जकड़न हो, उसमें ये बहुत ही अच्छा इसका काम है। आप इसको बच्चे को दे सकते हैं। बाकी अधिक जानकारी के लिए अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं, और अधिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो देखने के लिए।